नमस्कार, मैं रश्मि राय आपका स्वागत करती हूं अपने YouTube चैनल स्टे हेल्दी विद रश्मि। और आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर जुकाम, सर्दी, खांसी हो तो ऐसी कौन सी आयुर्वेदिक मेडिसिन है जिसको कि हम लें तो ये इससे हमें राहत मिल सकती है। तो ये मेडिसिन आपको मार्केट में किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर पे आराम से मिल जाएगी और ये इतनी इफ़ेक्टिव मेडिसिन है कि आपको इसको लेते समय ये ज़रा सा भी डर नहीं रखना चाहिए अपने मन में कि ये आपको नुकसान करेगी, क्योंकि ये हर ग्रुप के लिए, हर एज ग्रुप के लिए है। जो छोटे बच्चे हैं उनके लिए भी बहुत ज़्यादा असरदार है। ये अगर 6 महीने का आपका बच्चा है तो आप उसे भी हल्का दे सकते हैं, नुकसान नहीं करेगा, उनकी खांसी से राहत आएगी। क्योंकि अगर हम इसके जगह पे एलोपैथ पे भागते हैं तो एलोपैथ के हमेशा साइड इफ़ेक्ट तो हैं। ये तो हम जानते हैं कि अगर एलोपैथ की कोई भी मेडिसिन ले तो उसका साइड इफ़ेक्ट होना ही होना है। और इसलिए हम सबको चाहिए कि हम आयुर्वेद की तरफ जाएं, आयुर्वेदिक दवाइयाँ इस्तेमाल करें, होम रेमेडीज़ इस्तेमाल करें जिससे कि हमें आराम मिल सके। तो ये मेडिसिन के बारे में चलिए जान लेते हैं ये क्या है। ये मेडिसिन का नाम है सीतोपलाद, जो कि ऐसे डब्बे में आता है। आप इसको ले सकते हैं। ये पाउडर होता है, इसको आपको लेना है शहद के साथ। शहद के साथ छोटे बच्चे हैं तो उनको आधा चम्मच से भी कम और शहद उसी मात्रा में, मतलब छोटे चम्मच से 1 चम्मच शहद मिला के आप उसको दिन में 3 बार 4 बार दे सकते हैं। तो इससे उनको फ़ायदा होगा। बड़े हैं तो उनको आधा चम्मच सीतोपलाद और 1 चम्मच शहद दोनों को मिक्स करके किसी भी बर्तन में मिक्स करके फिर उन्हें वो धीरे धीरे चाटना है। इसके बाद पानी नहीं पीना है, क्योंकि अगर हम पानी पी लेते हैं इस दवाई के लेने के बाद तो ज़्यादा असर नहीं करता है। इसलिए अगर हम कुछ खा रहे हैं पानी पी लें, उसके बाद ही इसको लें तो ज़्यादा असर करता है। तो आप इसको ले लीजिए, ये बहुत ज़्यादा असरदार है और मैं आशा करती हूँ कि ये आपको बहुत फ़ायदा करेगा। क्योंकि मैं अपने घर में हमेशा रखती हूँ, कभी भी किसी को भी खांसी जुकाम हो सकता है तो इसके लिए हमें आयुर्वेद की तरफ ही जाना चाहिए, ना कि हमें एलोपैथ की दवाइयाँ लेनी चाहिए। आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और हाँ, कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा कि आपको ये जानकारी कैसी लगी। ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।